हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। तो आज है भाई नए वाले घर में हवन, मतलब अपना जो यूट्यूब स्टूडियो है उसका लिए हवन करवा रहे हैं। चलो चलते हैं। आओ भैया, मैं भी आ गया। नहीं, आप भी आई है। लो मैं यही मंगवाए थे ना आपने। लेट कर रहे हो, देख लो मेरी माँ लेट कर रही है भाई। हम तो टाइम पे है। हस्तो परक्षन्तु नारायण नारायण लाल की जय। करुणावतारम संसार। पूजा कंप्लीट हो गई है। अब गणेश जी की बारी घर के बाहर लगाने की, ताकि ये हमारे घर की सुरक्षा करें। अब बारी है बीटीएम की। डन डना डन डन। अगर आपने लास्ट वीडियो देखी है तो आपको पता ही चल गया होगा कि होंडा वालों ने बाइक में कमी बताई है। बता देंगे क्या कमी बताई थी, या फिर वो वीडियो देख लो और जो कमी का सॉल्यूशन है वो आपको इस वीडियो में मिलेगा। तो एक बार फ्री हो जाते हैं, चेंज वेंज कर लेते हैं, बैक टू नॉर्मल, मतलब वही पजामे टी शर्ट में आ जाते हैं। फिर बाइक ठीक करवाते हैं और फिर आगे की बातें करते हैं। ये देखो कितना बुरा हाल हो गया भाई, बिल्कुल ब्रेक जो है एकदम घिस गए हैं। एक्चुअली क्या था, बाइक चल 28,000 किलोमीटर चल चुकी है। उसके बाद जो ट्रिप था उस पर पहाड़ भी बहुत ज़्यादा स्टीप थे, तो बहुत ज़्यादा ब्रेक यूज़ हुए। और ब्रेक का भी एक टाइम होता है, टाइम पीरियड होता है। तो इतना बुरा हाल है कि कुछ नहीं बचा। मैं बाहर से लेके आया हूँ, नॉर्मल बाहर दुकान से, वहाँ से मिले हैं मेरे को 180 रुपये में। आप भी ले सकते हो। अगर शोरूम पे जाओगे तो शायद 20-30 रुपये एक्स्ट्रा ले लेंगे। मेरी माँ भी जा रही है, ठीक है। ठीक है, सबको वीडियो में आने का चाव होता है भाई। सब खुश हो जाते हैं कि ओ चलो वीडियो में आ गए हैं, तभी वीडियो देखते हैं। अदरवाइज वीडियो देखते ही नहीं, घर वाले नहीं देखते, बाहर वाले तो पता नहीं, वो देख लेते हैं, वो अच्छे लोग हैं। तो मैं बता रहा था कि आप बाहर से ले सकते हो 180 रुपये में। शोरूम पे आपको मिल जाएंगे शायद 20-30 रुपये एक्स्ट्रा शायद। और कोई मुश्किल काम नहीं है, घर पे लगा सकते हो। हमारी वीडियो देख लेना, समझ में आ जाएगा। बाकी देखो बाइक बाहर निकाल ली है। आ जाओ पापा। पापा बड़े काम आते हैं सारे, मतलब बाइक के जितने भी काम होते हैं सारे काम घर पे ही होते हैं और सारे काम पापा ही करते हैं। आ जाओ भाई। ज़िंदगी में KTM भी पहली बार यूज आ रही है, क्योंकि KTM के पास है एलन की, एक्सट्रीम के पास तो नहीं है। वही यूज़ करेंगे और फिर ब्रेक लगा देंगे। सिंपल सा काम है, घर पे लग जाएंगे आराम से। बट उसके लिए आपको एक्सपर्ट होना पड़ेगा और उसके लिए हमारी वीडियो देखनी पड़ेगी। किससे काम चलता होगा वो पता नहीं कहाँ रखा है, दूसरे वाला तो कहाँ रखा है। किससे देख लो। पेचकस के सहारे इसको पिस्टन को अंदर किया जाता है। प्रेशर बना रहे हो उस तरह से? ये तो दबाता है इसको। अच्छा अच्छा, काम नहीं बना भाई, काम नहीं बना। अब बारी है कुछ और टूल्स लाने की। है लाया लाया लाया। ये है हमारा टूल बैग, इसमें है सारे हथियार। इससे बाइक क्या गाड़ी भी खुल जाएगी। ऐसा टूल बैग घर घर में होना चाहिए, तभी चीज़ें ठीक होगी। और ये काम कंप्लीट, लास्ट बचा है बस, है ना। मैं एक्सपल्स ले तो ले, पर वो 400 सीसी का भी तो वेट करना है। क्यों भाई? तो भाई बाइक अपनी है पूरी ट्रिप के लिए फिर से रेडी हो गई है। अब कुछ दिन रेस्ट करेंगे, बाइक टकाटक हो ही गई है, थोड़े दिन पैसे कमा ले। उसके बाद नेक्स्ट मंथ का जो प्लान है वो है गंगोत्री का। अगर किसी भाई को चलना हो तो आ जाना, इस बार मोस्ट वेलकम है। बट उसके पास अपनी बाइक होनी चाहिए, हेलमेट होना चाहिए, जैकेट होनी चाहिए, यार सेफ्टी होनी चाहिए, तभी ट्रिप पे मज़ा आता है। तो किसी को साथ चलना है वो मेरे को इंस्टा पे DM कर सकता है, मैं बता दूंगा हम कब जाएंगे, चल लेगा वो। बट हाँ, अगर वो आए तो अपने साथ एक दोस्त को ज़रूर लेके आए,
ताकि उसको मतलब हमारे बीच थोड़ा सा अनकंफर्टेबल फील ना हो। उसका खुद का दोस्त होगा तो उसका खुद का भी मन लगा रहेगा। हमारा क्या है, हम तो एडजस्ट कर लेंगे जी, हर चीज़ों में एडजस्ट कर लेंगे। अब चलते हैं घर और अपने बाकी के जो काम है वो कंप्लीट करते हैं। तो यार सीन कुछ ऐसा है कि घर बैठे बैठे टाइम पास नहीं हो रहा, छुट्टी का दिन है, तो सोचा क्यों ना बाहर जाया जाए। फिर दिमाग में आया कि यार हेडफोन ख़राब हो गए हैं, तो अभी जो प्लान बनाया है मैंने और मेरे भाई ने कि हेडफोन लेने चलते हैं, अच्छे वाले, मतलब बढ़िया वाले। मैं दिखाता हूँ आपको, पहले ले तो लें एकदम मस्त वाले, पर है ना कंफ्यूज है कि मार्शल ले या बोस ले, वो वहीं जाके डिसाइड करेंगे और जो भी होगा आपको बता देंगे। बाकी यार दोपहर के 12 बज चुके हैं और गर्मी है ना भयंकर वाली है, तो अब तो बस एक ही सॉल्यूशन है, एसी चलाओ, ठंडे हो जाओ और यहाँ से निकलो। चलो चलो, देख रहे हो आप लोग, अब देखो अच्छे से देखो, अच्छे से देखो। वैसे जो मैंने टिक्का लगा रखा वास्तव वाला नहीं है, कुछ ज़्यादा बड़ा नहीं हो गया है, पंडित भी जोश में आ गया, बोला ले बेटा बड़ा टिक्का ले। तो यार मैंने है ना मार्शल के हेडफोन लिए, भाई दिल खुश हो गया। मैं पहले का बॉक्स दिखाता हूँ आपको, पीछे की तरफ रख दिया था। तो ये ओहो सब कुछ निकल के भाग रहा है। तो ये है मार्शल मेजर 3 ब्लूटूथ हेडफोन, एकदम देसी, एकदम सिंपल, कुछ एक्स्ट्रा फीचर नहीं, और उसकी आवाज़ नेक्स्ट लेवल। मतलब मैं बोल रहा हूँ इस प्राइस रेंज में इससे बढ़िया आपको कुछ नहीं मिल सकता। देखो आपको फीचर्स वगैरह चाहिए ना तो आप किसी भी कंपनी पे चले जाओ, नॉइस पे चले जाओ, बोट पे चले जाओ, JBL में भी थोड़े बहुत फीचर मिल जाएंगे, बट भाई इसमें कोई फीचर नहीं है। सिर्फ और सिर्फ ब्लूटूथ से कनेक्ट करो और गाने सुनो, और जो गानों की क्वालिटी है और जो आवाज़ की क्वालिटी है वो भाई सबसे ऊपर है इस प्राइस रेंज में। बाकी इसकी जो बैटरी बैकअप है वो है 30 घंटे की, एक बार चार्ज करो तो आराम से, मतलब ये मान के चलो कि मोटा मोटा 3 दिन निकल जाएंगे आराम से। बाकी प्राइस के बारे में बता देता हूँ। तो देखो मैंने लिया ओपन बॉक्स, अगर आप इसको अमेजोन से या फ्लिपकार्ट से लोगे तो आपको अराउंड 9,000 के आसपास मिलेगा, और आप मार्शल की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाओगे तो वहाँ आपको मिलेगा 10,000। लेकिन तुम्हारे भाई को तो एकदम मस्त डील मिली है, मैंने लिया है ये 7,000 रुपये का। यार देखो क्या करना, वहाँ से लेके क्या होगा, बस एक सील पे की तो मिलेगी, 1 साल की वारंटी अमेजोन वगैरह से मिल जाएगी, 1 साल की वारंटी जो मैंने ली है वहाँ से भी मिली है, तो कोई फ़र्क तो पड़ा ही नहीं। सिर्फ ये फ़र्क पड़ा है कि ये ओपन बॉक्स है, वो सील पैक मिलेगा, बस इतना सा फ़र्क है। बाकी आवाज़ भाई नेक्स्ट लेवल है, पर मैं आपको सुना नहीं सकता। क्यों? रीज़न सिर्फ एक ही है कि यार जो मैं वीडियो से ना 5, 10, 20 रुपये कमाता हूँ वो भी मेरे को कॉपीराइट वालों को देने पड़ जाएंगे। सैड लाइफ। भाई CNG बनवा ली है। एक बात और जो मेरे को भी पता चली, ये तो यार मतलब बिल्कुल है ना जैसे एक्सपल्स है ना, अपना काम परफेक्ट करती है, सेम काम इसका है। इसमें ना आपको गूगल असिस्टेंट मिलेगा, ना आपको सिरी मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा। वाटर प्रूफ भी नहीं है भाई, बस ये मान लो आवाज़ अच्छी है, उसके अलावा कोई फीचर नहीं है। बाकी इस वीडियो को हम करते हैं यहीं पे ख़त्म। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आपको पता ही है क्या करना है, चैनल को लाइक करना है, चैनल को लाइक करना, वाह भाई वाह क्या बोल रहा हूँ मैं, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, दोस्तों के पास शेयर करना है, और बता देना है कि जो एक्सट्रीम के पीछे वाले ब्रेक है वो बाहर से 180 रुपये में मिलते हैं, तो ज़्यादा लुटे पिटे नहीं। और अगर आप शोरूम पे लगाओगे तो ये मान लो मैक्सिमम 300 रुपये खर्चा होगा, इससे ज़्यादा कोई खर्चा नहीं होगा। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय। Can't escape now and got it all